सो हेलो गाइस, व्हाट्सअप। आई विश सबके दिन अच्छे जा रहे होंगे, नहीं जा रहे हैं ना तो अच्छे जाएंगे। तो यार आज मैं बात करने वाला हूं अपनी ही बिरादरी के लोगों के बारे में जिन्होंने रोस्टिंग को या तो किसी को भर भर के गाली देने का मतलब समझ रखा है, या फिर अपने वीडियो में इतना इफेक्ट्स भरने का मतलब कि एक बार को इफेक्ट भी शर्मा के बोल जाए कि भोसड़ी का इफेक्ट हूं, डायनामो का पट से हेडशॉट नहीं, जो तू बार बार दिए ही जा रहा है, दिए ही जा रहा है। तो चलो यार देखते हैं इनकी भी गाली और इफेक्ट से भरी वीडियो और शुरू करते हैं आज की बकचोदी। यार हो जा कैरी, रोस्ट होने के लिए। कैरी मिनाटी गौर से देखिए इसे, ये वही है जो किसी जमाने में चोर बाजार में कैरी बैग्स बेचता था। चल ठीक है, वो तो चोर बाजार में कैरी बैग बेचता था, पर कौन सी चूतिया पब्लिक चोर बाजार में कैरी बैग खरीदने जाती है? साले का खोपड़ी तोड़ साले का। तुझे क्या लगता है बच्चों का मजाक उड़ा के बहुत मजा आता है? तूने बच्चों का मजाक उड़ा उड़ा के 2 फॉर्च्यूनर्स खरीदी ना, तू नरक में जाएगा। तेरे पास 2 फॉर्च्यूनर्स नहीं 10 लैम्बोर्गिनीज रहेगी, पर तूने चला नहीं पाएगा क्योंकि तेरे पास लाइसेंस नहीं रहेगा। क्योंकि आदमी मरने के बाद ना खाली हाथ जाता है। ओ भोसड़ी वाले चाचा, एक बात बताओ, नर्क में 10 लैम्बोर्गिनी तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ? नहीं, एक बंदा 10 लैम्बोर्गिनी खरीद सकता है, बट अगर उसने अपनी जिंदगी में गलती से भी एक भी ड्राइवर रख लिया ना तो लोग उस पर नपुंसकता का दाग लगा देंगे, लोग उसे गेगे बुलाने लग जाएंगे, और तो दीपक कलाल का नाजायज पति उसे ही घोषित कर दिया जाएगा। और क्या बोल रहा था, ड्राइविंग लाइसेंस, यहाँ 1/4 इंडियंस के पास वैसी ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है, ये लेके कौन सा कुछ उखाड़ लेगा? इसको वीरता पुरस्कार अवार्ड मिल जाएगा क्या? अरे हंसो भाई हंसो, मतलब जोक मारा बंदे ना, हंसो उसके जोक पे। अरे तुम क्या मतलब टाइगर भैया बेचेंगे? टाइगर भैया प्लीज हंसिए। ठीक है, तेरे पास गाड़ी होने का गुरूर वीडियोस बनाने तक तो ठीक था, लेकिन तूने जो कल बच्चों के साथ किया ना यार, मेरे पास शब्द नहीं है, मैं नहीं बता सकता यार, आप खुद ही देख लो यार। देखिए बच्चे कितने प्यार से गाना गा रहे हैं, खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, लेकिन तभी ये कैरी मिनाटी आता है अपनी फॉर्च्यूनर लेके और अरे रे रे, कितना पाप करेगा तू? देख अपनी आंखों से देख, कितने दहशत में है वो बच्चे। तूने उनकी खुशी छीन ली। इस हादसे के बाद वो बच्चे बारिश का नाम सुनकर भी डरने लगे। अच्छा, मतलब कह रही इतना वेला है कि बच्चों पे पानी उड़ाने के लिए पहले वो फॉरेन गया, फिर वहां पर उसने अपनी गाड़ी मंगाई और फिर बच्चों पे पानी उड़ाया। नहीं मतलब नाइस, बहुत बढ़िया। जिनको भी समझ नहीं आया, ये भी इसका एक जोक था, इसलिए प्लीज सब वापस हंसेंगे। प्लीज टाइगर भी, आप भी, हाँ बिल्कुल आप भी प्लीज हंसिए। पता है बहुत सारे नए चैनल्स बन रहे हैं इंडिया में, वो पूरी फुलटू तेरी कॉपी करते हैं और वो सारे लोग तुझे अपना इंस्पिरेशन मानते हैं, जबकि सबसे बड़ा कॉपी मास्टर तो तू है। तेरा खुद का नाम ना सबसे बड़ी कॉपी है। इल्यूमिनाटी की कॉपी करके तूने अपना नाम बनाया, और नाम तो ऐसे चेंज करता है जैसे गर्लफ्रेंड चेंज करता हो, कभी एडिक्टेड, कभी कैरी देओल, और अभी कैरी मिनाटी। भाई हो क्या रहा है इस दुनिया में? वही तो मैं भी पूछ रहा हूँ कि ये हो क्या रहा है बहनचोद। यार तुझे पता है, मुझे तेरा रोस्ट वाला वीडियो बनाने में ना बहुत शर्म आ रही है यार, दिल से बता रहा, बहुत शर्म आ रही है, क्योंकि ना रोस्टेड तो भाई बादाम भी होते हैं ना। रोस्टेड तो भाई बादाम भी होते हैं ना। ओ भाई मारो मुझे, मारो। परदेसी गर्ल का रोस्ट। मैं तेरी एक्शन पे रिएक्शन दूंगा रे। तू जितनी गोरी है ना उतनी लाल हो जाएगी। वो सड़ी क्या बता रहा है या सुट्टा मांग रहा है यहाँ खड़ा होके? ब्रो सुट्टा है क्या? सुट्टा ब्रो। जब मैंने तेरा वीडियो पहली बार देखा ना मुझे हंसी आई, इसलिए नहीं क्योंकि तू फनी है, इसलिए क्योंकि बीबी का वीडियो फनी है। अबे साले, तभी अगर वो फनी होती तो वो कॉमेडी चैनल खोल के बैठी होती, रिएक्शन चैनल नहीं। और नहीं तू क्या चाहता है रिएक्शन चैनल वाले बीच बीच में रिएक्शन बंद करके तुझे हंसाने के लिए मुजरा करके दिखाए। नहीं टिकटॉक चल रहा है तेरा, है तो बड़ी ब्यूटीफुल, उसमें भी इसको कंफ्यूजन है। I don't know why people call me beautiful because I am not. I don't know why you guys consider me pretty because to be like I'm not even being modest because
maybe a little bit of lighting and a little bit of makeup might make me look decent, but I don't think so. I am beautiful, nah. I don't think so. Maybe a little bit of makeup and lighting setup makes me look beautiful. Maybe. हाँ बेटी तो कतई दीवार के अंदर घुस जा, नहीं कतई घुस जा, नहीं नाजायज संबंध बना लेना उसके साथ अपने। एक तो हर पंच के बाद इसको आग वाला इफेक्ट डालने का शौक चढ़ा होता है, और उसके बाद अगर कुछ बच्ची कुछ कसर रह जाती है तो ये दीवार में घुस के पूरी कर देता है। ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। बस करो बहनचोदो, अब बस करो बहनचोद, अब मेरी किलस चुकी है। बहनचोद तुम्हें सच जानना है ना सालो, छिपकली की काली झाड़ भरी चूत से टपकते हुए पसीने का शेर। कंट्रोल कंट्रोल उदय। नहीं अगर मैंने इसकी वीडियो 10 सेकंड और चला दी ना तो YouTube मेरे साथ ये कांड करने से पहले एक बार नहीं सोचेगा। इसलिए आज के लिए बस इतना ही। आई नो वीडियो बहुत लेट आई क्योंकि मेरे घर में शादी आ गई थी, इसलिए मैं थोड़ा बिजी हो गया था। अभी 2-4 दिन में एक और शादी है, मैं वापस से बिजी हो जाऊंगा, इसलिए 2-3 वीडियो और लेट आएंगी। अगर तुम्हें ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को, वो जो लाल कलर का बक्स है उसको ग्रे कर दो, बेल आइकन को ऑल पे कर देना, और मेरी वीडियो को शेयर करो, कमेंट करके बताओ तुम्हें वीडियो कैसी लगी। मिलता हूं मैं तुम सबसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी, तब तक के लिए बाय। करनी हो करना तो सामने भाई तेरा, आजा बिगड़ना तू। रैपटे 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 सीधा खैच के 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 पड़ेगा तू पे, आज चूम ले ए पैर मेरे।